दर्द जहां भी छूने को तुरंत बताइएगा। नहीं है? ठीक है। इधर दर्द है, इधर इधर भी है। ज्यादा किस साइड? इस साइड ज्यादा है, ये ज्यादा है, ये है। ठीक, इस दर्द को फील करिए। ठीक है, बटन खोल दीजिए। कंधे में कोई दर्द हल्का सा है। अभी इधर से दर्द है। इसमें नहीं। इस कंधे में उठाने में दर्द है। ठीक है, ठीक है। आप रखिए, आप नीचे रखिए। बस हो गया, बस हो गया। ठीक ठीक। अब तो पीछे नहीं दर्द है? नहीं दर्द नहीं। चेक करिए, देखिए। ठीक है? हाँ। ओके। हालेलुया। तो आपकी इसको ठीक करते हैं। ठीक है, कौन सा पत्थर है दोनों? नहीं सादा खास। मैं पत्थर ढूंढ रहा हूँ, मुझे मिल ही नहीं रहा है। ओपल। हमारे साइड में ओरिजिनल गोल के डुप्लीकेट बेचते हैं। अरे सब जगह यहाँ रहता है। ढीला ढीला, आप ढीला नहीं करेंगे तो फायदा नहीं होगा। जबरदस्त बिरयानी, वैरायटी वैरायटी की बिरयानी है। एकदम ढीला छोड़िएगा। इस कान को यहाँ पे कंधे पे टच कराइएगा। ठीक है, कंधे पे टच कराइए कान को। हाँ, एकदम ढीला छोड़, बस वही छोड़ दीजिए। आप छोड़ दीजिए। इधर छोड़ दीजिए, छोड़िए छोड़िए, आप छोड़ दीजिए। हाँ, आप छोड़िए, आप मत ऐटिए। नहीं नहीं, आप छोड़िए, समझेंगे बात मुझे। वो छोड़ रहे। लंबी सांस लेके छोड़िए। छोड़िए। क्या ये दर्द कम हुआ थोड़ा सा? 50% कम हो गया? अच्छा। पक्का? खड़े होइए, ऐसे हो जाइए, हाथ को ऐसे कर लीजिए, ऐसे। देखिए देखिए, ऐसे। क्योंकि आपको ऐसे पकड़ना बहुत मुश्किल है। मेरे ऊपर मेरे ऊपर मेरे ऊपर मेरे ऊपर।
ऐसा रखिए कान में हाथ, ऐसे सामने लाइए, यहाँ पे नीचे अड़े रहिए, ठीक है। लूज, आप टाइट किए तो बहुत टाइट किए, लूज करिए। डन हो गया। यहाँ पे टक टक टुक टुक बैठिए, लेटिए। कोई कड़ी चीज तो नहीं रखे ना जेब में? नहीं ढीला करिए। और अंदर होइए सर, करवट होइए, बस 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 थोड़ा सा हल्का सा, शरीर को ढीला छोड़िएगा, ठीक है। ये पैंट वोंट नहीं पहनते हैं, कभी भी फिजियोथेरेपी ऐसे टायर हो जाते हैं ना, लूज कपड़े चाहिए। देख रहे टाइट हो गया, आधी ताकत तो मेरी ये खा जाएगा। पैंट आपकी टाइट पैंट, लूज कर रही पैंट को, इसको एक लूज करो, पेट्रोल से को कर दिया, मैंने ऊपर किया होगा, ज्यादा नहीं हो गया। बेल्ट किया। हाँ बेल्ट निकालिए, बेल्ट निकालिए। पीठ को पीछे टच करने की कोशिश करिए, ऐसे पकड़िए, इसको ढीला करिए, ढीला करिए, ऐसे पकड़िए। हाँ पीछे जाना, ठीक है। रीढ़ की हड्डी मुझे खोलनी है आपकी, ठीक है। ढीला ढीला, लंबी सांस लेके छोड़िए, लंबी सांस, लंबी सांस। आप लंबी लीजिए, छोड़िए। उस साइड लीजिए, ढीला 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 ढीला, टाइट नहीं, टाइट नहीं, टाइट नहीं। पीछे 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 पीछे, यहाँ पकड़िए, शरीर को पीछे ले जाइए। हाँ ढीला। आप सांस पकड़ कर रोक ले रहे हैं बॉडी को, लूज कर रही ये तो वैसे भी 60% करना है, ऊपर से टाइट कर लेंगे, जो मिल रहा है। लंबी लंबी सांस लेके छोड़िए, रखिए, सीधा होइए। जो मैं एक्सरसाइज वगैरह बताएंगे करेंगे, ये जो एक्सरसाइज वगैरह बताएंगे करेंगे। हाँ ठीक। लाइव चल रहा, लाइव चल रहा है, नहीं है ढीला छोड़िए आप। हाँ हो गया, लाइव चल रहा है, लाइव है, देखिए हो गया। दोनों घुटने भी आपके गड़बड़ थे। नमाज पढ़ते थे नीचे बैठ के, दर्द होता था उसमें? चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ढीला करिए। अरे मैं कहाँ से ले आऊँ, ये तो पूरी पहाड़ी आपकी लड़ जा रही है यहीं पे। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप तो,
अभी जाने नहीं दे रहा मुझे। हाँ खुला तो नहीं बाहर निकली। लेके चलिए तो चिल्लाइए ना, चिल्लाइए। यूज थोड़ा बॉडी को लीला लीला हाँ साथी की ताकत अकेले स्ट्रॉन्ग है सर, हैं? स्ट्रॉन्ग है। स्ट्रॉन्ग नहीं हो गया, ये मोटापे से टाइट हो गए। खैर हिम्मती तो बहुत ज़्यादा है, इसमें कोई कमी नहीं है। जो फाइट कर रहा है ना मसल सिस्टम टाइट हो गई है। अभी इनको अगर बढ़िया मसाज करके ये भी शरीर बहुत लूज है। अपने काम से करने से मेहनत से एकदम वो दीजिए बस, छोड़ दीजिए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए छोड़िए। रीता सांस ले, छोड़िए छोड़िए। हाथ नीचे रखिए, पैर पे उठाइएगा। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। उल्टा हो जाइए। सर उठाइए, ऐसे रख लीजिए। गुड, और हाथ नीचे रख लीजिए। हाँ रमेश क्या करना, पहले वो रिलीज कर लेता है ना। तो आइए, आपकी सेवा की जरूरत है, ढीला करिए उनको, ढीला। नहीं लंच तो हम लोग का 2 बजे, 2:30 बजे, 3 बजे, 4 बजे। पता नहीं यार, मुझे नहीं पता। ये वहीं से जब दिया तो उन लोग का कोड है, नंबर क्या मुझे पता नहीं। निकाल देना चाहिए ना, कहाँ निकाल दें? कहाँ निकाल दें? आप मुझे इसमें नंबर दिखता है, उसको कौन सी निकाल दें? ऐसे रोलर कोड नंबर दिखता है। क्या करते हैं वो आपके? पहले होटल में काम करते थे, अभी अपनी शॉप है? अभी काम नहीं कर रहे हैं। और कहाँ से? तिरुचि, तमिलनाडु। तिरुचि। तिरुचिरापल्ली। ओके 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 ओके। आज तो ऐसा दिन का भी पहले वापस करना पड़ता है। 6 महीने में ऐसा एक दिन होता है, आज 3-4 में वापस करना पड़ेगा। बूढ़े नहीं आते, हाँ, उनकी तो ऐसे होता है ना, उनका कंधा एक बॉल होता है यहाँ पे, तो बॉल टूट के यहाँ पड़ा हुआ है, हड्डी यहाँ पड़ी हुई है। अब वो सोचते हुए जादू करूँगा।
डॉक्टर के पास सर्जरी कराएंगे, सर्जरी करते सर्जरी कराएंगे, सर्जरी कराएंगे कि बॉल यहाँ से ला के यहाँ से जोड़े कैसे। दूसरे जो ऑटो से आया था 5 साल हो गए स्ट्रोक हुए, अब 5 साल से मुंह टेढ़ा है, सीरम थोड़ा वो सीधा ऐसा जाऊँ मैंने मना किया मत आओ, नहीं मानते। जेम्स आए थे? नहीं यार जेम्स नहीं आ रहा। अच्छा हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, गड़बड़ हो गया। कल मैसेज आया था 72 आवर्स लाइव और ये सब नहीं करने के लिए, तो आगे करते करते आज के दिन के लिए क्यों? 72 आवर्स अगर 2-3 दिन के लिए। रेड फ्लैग चल रहा है ना, क्रिस गेम का रेड फ्लैग चल रहा है। मीडिया पे प्रॉब्लम नहीं है। स्टडी करो 1 मिनट। लूज ये यहाँ का पिलो कहाँ गया? पिलो का पिलो कहाँ गया? बढ़िया ऐसा है? चलो अच्छा है हाँ ये पिलो यहाँ का है ना? लूज ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, एकदम ढीला छोड़ दीजिए। रियाज कैसे जाएंगे आप लोग? ट्रेन से कि बस से? ट्रेन से बस नहीं जा सकते, ठीक है? 3 दिन पूरा रेस्ट होता है। ढीला करिए, हाँ
लंबी सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। लंबी सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, लीजिए, छोड़ दीजिए। लंबी सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। लंबी सांस लीजिए। हाँ, बस। सीधा आइए बाबा। बेटी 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 और नीचे थोड़ा सा। बस बस बस। ये भी निंदे काढ़ा सब निंदे काढ़ा बोलते रस नल्ला बेटे को तिरगड़ा हूँ ये शिपा चलो करिए मुंह पर रखिएगा एकदम, ठीक है? ये तो जबान कट जाएगी। नाक से लंबी सांस लीजिए 3 बार, लंबी, और छोड़िए। कुछ फील हुआ रीढ़ की हड्डी में? ढीला छोड़िए शरीर पर दम, ढीला छोड़िए। अब्बू को ले जाइए, एक्सरसाइज बताओ। लोअर बैक, अरे सांस आ रही है, सांस आ रही है। चलो तमिल सुना, तमिल सुनो, तमिल सुनो, अर्चना तमिल सुनो। अर्चना तेरा है। இது தமிழ் இல்ல, இது மலையாளி. மற்ற டாக்டர் படிச்ச தமிழ்நாடு கோயம்புத்தூர். கொஞ்சம் கொஞ்சம் தமிழ் சொல்லு. मालूम हो गया बॉडी करवट होके करवट होके हाँ हाँ आप करवट होके उठना, आपको सीधे नहीं उठना। दर्द यहाँ दर्द कर रहा है, थोड़ी देखें बहुत कुछ है दर्द, वजह क्या है? देखें कहीं भी बोन ग्रो हो जाता है ना। ये ऐसे बैठा है, बैठिए तो इसमें चोट लगा दिया तो उसको छोड़ दीजिए ढीले को।
चेक करने को क्या हो? अरे कम जरा कम हुआ इसको क्या करेंगे इसको? एक्चुअली आपने इसमें इंजर्ड किया, बोन प्रोमिनेंट में चोट लगाया हुआ, ठीक है? तो इसका मैं बताऊंगा आपको क्या करना है, तो इसको करिएगा। बोन प्रोमिनेंट में चोट लगाया है। गाड़ी पहन लीजिए। तो अच्छा उनकी देखिए, सारी चीजें अस्थियां पंजर सब सही जगह पे हैं, जितना आपका शरीर का अंग था वहीं पे है ना। ये आधा है, ठीक है? अब जो बताएंगे वो आपको अल्लाह मियाँ को देखने तक करना है एक्सरसाइज, ठीक है? बोलिए बैक साइड स्ट्रेंथनिंग, स्पेशली बैक साइड स्ट्रेंथनिंग। आइए आपकी को सेट कर गया इस साइड ये जाता है ना? कोई जरूरत तुरंत बताइएगा, ठीक है? ठीक है। सलमान खान वाला ब्रेसलेट ये दर्द है, ये ऐसे करने में इसमें उठ जाएंगे तो मेरी गलती नहीं है, ठीक है? नहीं शादी हुई है ना आपकी, कितना टाइम हो गया? 10 दिन हुआ, तब तो आपके कुछ दिन तकलीफ हो गए, क्योंकि करने के बाद तो फिर मिनिमम 1 वीक आप उधर रहेंगे, आगे इधर रहेंगे, कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है, ठीक है? रिलेशन नहीं बना सकते, ये होता है ना, 3-4 दिन मिलो आपको। ये सलमान खान देख के शादी की थी क्या? दिया था ना? ये 50% कम हुआ, फर्स्ट कम हो गया। इधर मिलेगा, हाँ पता नीचे रख दीजिएगा, ठीक है? नीचे रखिए।
उसका हुआ अभी बात कर रहा है। थोड़ा सा शिफ्टिंग था, ज़्यादा शिफ्टिंग था। खड़े बोलिए, खड़े बोलिए। यस, ऐसे खड़े बोलिए। लूज, एकदम ढीला बॉडी, एकदम ढीला, एकदम हाँ। लंबे सांस लेके छोड़िए। बैठिए। लेट जाइए, मेरे को लेट जाइए, एकदम लेट जाइए, एकदम निश्चित। लंबे सांस लेके छोड़िए। फिर से अभी बार चेक करिए। थोड़ा भी है, थोड़ा है। ठीक है, ओके। मेरे हाथ के ऊपर हाथ डाल दिए, एकदम रिलैक्स हो लीजिए, एकदम रिलैक्स। अब सब चेक करिए। ठीक है अभी? अरे उतना खोजोगे तो खुदा मिल जाएगा यार। लेटो ऐसे से कैसे? सीधा। बस आओ। लंबी सांस लेके छोड़िए। हाँ लंबी लंबी। एकदम बॉडी ढीला, बहुत इंपॉर्टेंट मुझे पर जा रहा हूँ मैं, ठीक है? बॉडी ढीला एकदम। सांस ले थोड़ी। डन। वही था। आ जाओ। समझ में आया? यहाँ गया ना? वही चीज आपकी परेशानी ऐसे बताइए, ठीक है? चलिए लंबी सांस लेके ढीला करिए बॉडी को। छोड़िए लंबी सांस लेके। ऐसे नहीं यार, लंबी हो यार। और लंबी। सीधा हो जाए। वो थक गई है, बैठ कांप रहा है फिर। बस जान मारो क्या उसकी। और आगे क्या करना? आगे हम आएंगे। बस जान नहीं मारना उसको। बस पूरा सब। ठीक है, एक बार और देख लेगा। इधर एक बार और थोड़ा चेक कर लेंगे, मेरी चेक कर लेंगे, क्योंकि आप लोग दूर से आ रहे हैं, ज़्यादा मना नहीं करते। अच्छी कसम भाई। ठीक है। सही आपकी प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है? आपको 55-60% मिलेगा, ठीक है? उनका जो नेक करते हैं ना, आपको फील होगा कहाँ टक्कर मिल रहा है, उनको उतना नहीं कर सकता। बॉडी वेट करती है। नहीं ये चीज वेट करती है। बॉडी वेट तो उसको मुझे कोशिश तो कर ही सकते हैं। ये रहा तुम देखो, आउच आउच ई आ
ढीला करो उधर ऊपर जाइए एकदम ढीला करिए एकदम रिलैक्स ढीला करिए एकदम ढीला करिए हाँ मिलने का नहीं ढीला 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 है ठीक चलो चलो Ay, mamá. Ay, mamá. Ay, ay. बस बहादुर हो यार शॉट बड़ा बहादुर है एकदम सलमान खान टाइप है इतने बार चिल्लाने लगता है यार जीन्स से ना मुझे बहुत चिढ़ती है ना आधी ताकत मेरी जीन्स ले लेता है देखो रखो ये बात relax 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 उल्टा हो जाइए सर और चाहिए थोड़ा सा और चाहिए मुझे हाँ ठीक रख लो आराम से रिलैक्स नीचे हाँ ठीक ठीक है ठीक है ठीक है लंबी सांस लेके छोड़िए छोड़ एकदम मेरे को रखिए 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 रखे नहीं आप जब रखेंगे बटन सीधा जगह हाँ रखिए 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 लंबी सांस लेके छोड़िए अगेन बस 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 लंबी सांस लीजिए बस बस बस
लंबी सांस लीजिए। लंबी सांस लीजिए। उल्टा हो गया। चलिए आपको जन्नत का नजारा दिखाएं। धीरे धीरे आपको जन्नत का नजारा दिखाने के एकदम ढीला, एकदम ढीला। दोनों पैर मोड़िए, कमर नीचे रखिए, मोड़ के। अरे मोड़ो यार, हाँ यहाँ रखो, कमर उठाओ आप। यस, चलो पैर सीधा करो। जन्नत से आकर जाते, ठीक है। गर्दन में लग तो नहीं रही, थोड़ा कभी लंबी सांस करो, आराम से, आराम से, आराम से। हाँ, ये चीज का आराम से, एकदम रिलैक्स, रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स। अल्हम्दुलिल्लाह। कर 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 कर। पूरी रीढ़ की हड्डी कर खुली, सांस रुक गई थी, चली गई थी, फिर चली गई। इधर कहीं खिंचाव है, यहाँ पे कहीं 5 बार लंबी सांस लेके बॉडी रिलैक्स करो, जीवन वापस आ जाए। चलो भागते हैं, शवार ठीक हो गया, ठीक है। तो अब तो खत्म हो गया। हाँ तो रिज्यूम पे था ना, रिज्यूम पे था ना। हो गया नॉर्मल, रिलैक्स हो जाओ बॉडी, करवट होइए, रुक जाइए, वॉक करिए, देखिए सब हाथ में सही जगह पे है। देखिए तो बॉडी रिलैक्स हो गया, सांस ले सकते तो बढ़िया, बॉडी पूरा फ्री हो गया, ठीक है। अब जो चीज बताएगी वो ज्यादा नहीं, अभी सिर्फ मतलब खोला खोले में सोचते हैं, जो हड्डी आपकी ऐसे ऐसे बढ़ चुकी है, ठीक है, दब करके, जिसको मैंने टक सही जगह बुला कर टक खोल दिया। तो जो ये 2 हड्डियों के बीच में नस होती है ना, आपकी जो बल्ज हुई थी ऐसे खुल चुकी है, लेकिन बल्ज अभी बाहर ही पड़ा। अब इसको जब खोले रखेंगे काफी टाइम तब ये धीमे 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 अंदर आएगा। कैसे? एक प्लेट को उल्टा कर दीजिए, प्लेट खाने वाले प्लेट को उल्टा कर दीजिए, उसमें एक अंडा फोड़ दीजिए, दूसरी प्लेट को उसके ऊपर उल्टा रख देंगे तो अंडे के किनारे का सफेद पोर्शन, बीच में पीला पोर्शन, एक प्लेट रख दीजिए, ऐसे टिका रहेगा। जैसे ही प्लेट को दबाएंगे पीला बाहर जाएगा ना, पूरा मत दबाइए कि पूरा फट से फट जाए, हल्का सा दबाइए, देखिए पीला बाहर जाएगा। फिर प्लेट को ऊपर कर दीजिए, पीला अंदर आ जाएगा। मैंने इसको खोल दिया, अब ये खुला रहेगा तभी ये धीमे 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 जो बल्ब था ऐसे तो धीमे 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 अंदर जाए, ठीक है। इसके लिए आपको सेकंड आपको मैंने ठीक कर दिया, ठीक हो जाना चीज नहीं है, ठीक रहना है, लॉन्ग टाइम ठीक रहना है ना।
कंक्रीट भी जो चार तरफ से हम लोग लकड़ी लाए कंक्रीट डालते हैं ना, उसको सेट होने 3 दिन चाहिए होता है। आज डाल के अभी लकड़ी खोल देंगे बैठ जाएगा ना। अभी मैंने इसको जो आपके सालों से जो चीज़ ऐसे पड़ी उसको टक करके मैंने सही जगह बनाई, और इसको यहाँ पकड़ना ज़रूरी है। ठीक है, अब आपको ध्यान देना, कोई भी जर्क नहीं लेना चाहिए। जैसे आप बस में जा रहे हैं, अचानक से ड्राइवर ब्रेक मारा, उससे हो गया, जो मैंने किया सब बेस्ट हो गया। अभी आप चल के जा रहे हैं, अचानक से ऑटो वाला झटके से पैसे हटे, सब किया बेस्ट हो गया। क्योंकि जो मैंने किया झटका दिया ना चीज़ को, गलत जगह सही जगह मारने की झटका दिया ना, एक झटका गलत जगह पर जाएगा। ठीक है ना, इसे मैं समझाऊंगा, झटका नहीं लगना। ट्रेन में भी जाएंगे, लेट जाएंगे, घर पहुंचेंगे 3 दिन पूरा रेस्ट, 3 दिन समझ नहीं बनाना। ठीक है, 3 दिन से नहीं करना, नहीं है 2 वीक्स शेड्यूल से खाने पीने का आदमी कोशिश करना है। ठीक है, चलिए तो कर देखिए। नहीं तो अरे टाइम है यार, टाइम है आपको। आज कितना तक? आज 24 है ना, 24 है। क्या तारीख है? 24 तारीख है। हाँ, 24 तारीख है। उसके बाद अभी इस हफ्ते 5 से 3 बजे जो सुबह नाइट तो टाइम है, उधर तक आपको पूरी मिल जाएगी। कहाँ पर? सऊदी, इराक को और कोई जगह नहीं मिला था। सऊदी इराक को छोड़ और कोई जगह नहीं मिला था यार, मरने के लिए